हेलो गाइस, आज मैं आपको एक डिवाइस के बारे में बताऊंगी जो कि है फीटल डॉपलर। ये जो हमारे सामने रखा है, दिस इज़ फीटल डॉपलर। इस डिवाइस की मदद से हम बच्चे की धड़कन को सुन सकते हैं। इसमें आप देख रहे हैं दो चीज़ें हैं। एक तो है ये प्रोब। इस प्रोब पे हम जेली लगा के और माँ के पेट पे रखते हैं तो हमें बच्चे की धड़कन सुनाई देती है। इसमें ये स्पीकर होता है और ये जो प्लस माइनस के बटन दे रखे हैं ये वॉल्यूम को बढ़ाने या घटाने के लिए होता है। अब इससे हम ना फीटस की हार्ट बीट सुनते हैं। जब भी कोई पेशेंट आता है अपना एएनसी विजिट कराने के लिए, तो इस डिवाइस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि बच्चे की धड़कन अगर सही आ रही है तो मतलब आपका बेबी जो है वो हेल्दी है। नॉर्मल जो फीटस की हार्ट रेट होती है वो अडल्ट से ज़्यादा होती है। उनकी होती है 110 to 160 बीट्स पर मिनट। तो अगर इतनी हार्ट बीट आती है बेबी की तो मतलब जो फीटस है वो हेल्दी है।